सॉरी सॉरी तो कैसे हैं आप? आज हम रोस्ट करने वाले हैं फाट प्रैंक को। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अच्छा एक सेकंड, उन्होंने मिली-जुली सरकार बना लिया था और ऐसा अब लगता है क्योंकि वीडियो से पहले उन्होंने हंसने लगा। और हंसने का क्या मतलब है? साफ बात है, उन्होंने कोलिशन गवर्नमेंट बना लिया है। मैं क्या बोल सॉरी सॉरी आप लोगों को सुना? हम लोग तो नहीं सुना, हम लोग तो बहरे हैं ना, हम लोग तो नहीं सुन सकते हैं। आप क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, हम लोग कैसे सुन सकते हैं भला? I'm so sorry. आपके सॉरी सॉरी कहने से क्या वो हो जाएगा? नहीं ना, तो क्या करने से सॉरी सॉरी? आप पहले से मिली जुली सरकार बनाते हैं, उसके बाद आते हैं और फाट प्रैंक बनाते हैं ना, कोई गद का केवल लाफिंग साउंड इफेक्ट देकर सभी को बहलाते हैं और चुटिया बनाते हैं। पहले खिलाई ना यार, ऐसा पेट ऐसा खराब हो गया। एक सेकंड यहाँ पे बैठो, चलेगा ना? आप क्यों नहीं बैठ सकते हैं? आपके लिए तो मैंने जगह छोड़ा था, क्योंकि साइड में आपको तो जगह दिख नहीं रहा है और आप तो जानते ही हैं कि इनसे ही करवाना है फाट प्रैंक। और इन्हों भी पहले ही हंसने के लग रहे, कदार पे लग रही हैं। अरे यार क्या, कौन सी बिरयानी थी यार, पेट ही खराब हो गया मेरा। गाइस सो सॉरी, मैं तो कोई स्मेल नहीं आ रहा, सॉरी मला स्मेल नहीं। हम यहाँ पे बैठे हैं तो हमको कैसे स्मेल आएगा? और वहाँ पे कोई फूलों की बौछार थोड़ी और की स्मेल आएगा। इसमें स्मेल की बात ही आप कहाँ से करते हैं? और बार बार लास्ट में जो है फनी इफेक्ट लगा देते हैं, उससे लगता है हम लोग हंसते हैं। नहीं, उनसे ये सब सबको चुतिया बनाते हैं। नहीं मैं कुछ नहीं यार, यहाँ पे गार्डन में आया था, थोड़ा सा राउंड वाउंड मार रहा हूँ। क्या क्या बात कर रही है? आप कहाँ घूम रहे हैं और कहाँ घूम रहे हैं? साइड में दो बंदो अपने ही बैठा दिए हैं, उसके बाद कह रहे हैं कि पार्क में हूँ। और देखिए आप फाट भी कर रहे हैं तो उनके साथ ही बैठकर कर रहे हैं। यदि आप किसी सीरियस व्यक्ति पे करते वो तो दो झापड़ तो धरा ही दिया होता। एक्सक्यूज मी, यहाँ पे बैठ सकता हूँ? चलेगा ना, ऐसा कोई इशू नहीं है ना? कुछ नहीं है, क्योंकि मैं तो जानती हूँ कि मुझे क्या करना है क्या नहीं। उनको पहले से ही पता है कि उनको कोई इशू नहीं है, क्योंकि वो खुद ही बैठी हैं अपने पे फाट करवाने के लिए। पूछ रहा हूँ लग रहा है कि उनको कुछ पता ही नहीं है। और देखिए छींक करते करते हंसते हुए उठ रही हैं, जैसे इनको मानो कि जन्नत मिल गया हो। गार्डन है ये, चिंतामणि में हूँ मैं। हाँ बोला, क्या बोलते? नहीं पेट खराब था क्या, डॉक्टर के पास जाने वाला था। हाँ, इस वीडियो को तो आपने देख कर समझिएगा कि इसका कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये ऐसा जगह पर फाट कर रहे हैं और ये लग रहा है कि सीरियस में किए हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे फनी साउंड इफेक्ट लगा के और हम लोग हंसाने की जरूरत करते हैं। अपने को तो आता नहीं कुछ और उनको कुछ जाता नहीं, और व्यू के लिए ये लोग फाट प्रैंक करते हैं और फालतू चीजों को लाते हैं जिसमें कुछ सीरियस की बात ही नहीं होती है। यहाँ से यदि फनी इफेक्ट को हटा दिया जाए तो इस वीडियो का हालत ये हो जाएगा। आपका मास्क है? अरे आपका मास्क ले लीजिए, एक्सक्यूज मी। वीडियो स्टार्ट होने से ही पहले कभी कभी तो इन्होंने साउंड इफेक्ट लगा दिया है। इससे तो साफ पता चलता है कि यदि इसमें से साउंड इफेक्ट को हटा दिया जाए तो इन लोग को वीडियो पे कोई भी हंसी नहीं आएगा। बहुत खाली है, बहुत खाली। सॉरी भाई, पेट खराब है थोड़ा। सॉरी आप नहीं पाते क्या? आप भी पाते रहोगे ना? आप भी पाते हो ना यार, चिली सॉस खा लेते हैं। अरे पाद रहो यार, अभी क्या मुंह पे आके पादू कर रहे, तो झूठ लगा। क्या आप ये YouTube पर डालते लोगों को क्या आप इससे सीख देना चाहते हैं? और आप लोग को भी कोई इस वीडियो से सीख मिलता हो तो जरूर कमेंट करें, क्योंकि हमें इस वीडियो से कोई सीख नहीं मिलता है। और ये सब फालतू चीजों के फाट प्रैंक ये सब लाते रहते हैं और हम सबको चुतिया बनाते रहते हैं।